ये कस्टमर हम लोग के साथ ऐसा भी कर सकता है, मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था। कोलाबा कप परेड जैसे एरिया में मैं गया था इस एसी का वाटर लीकेज चेक करने। इसका कूलिंग कॉइल और ट्रे काफी ज्यादा गंदा होने की वजह से एसी में अंदर ही पानी गिर रहा था। तो जैकेट लगाने के बाद इंडोर और आउटडोर को जेट मशीन से वॉश कर लेता हूँ। वॉश करने के बाद एसी का वाटर लीकेज तो बंद हो ही गया, साथ में इसका कूलिंग भी काफी इंप्रूव हो गया। ये काम कंप्लीट करके यहाँ से पेमेंट लेकर हम लोग फ्लैट से बाहर निकले ही थे, तभी कस्टमर ने अंदर से लाकर 2 कोल्ड ड्रिंक दिया। ये कोल्ड ड्रिंक देखने के बाद मुझे लगता है या तो कस्टमर पागल था या तो हम लोग को पागल समझ रहा था। सबसे पहली बात, ये कोल्ड ड्रिंक गर्म था और इसका बॉटल देखने पर ही लग रहा था इसमें कुछ तो झोल है। बिल्डिंग के नीचे आकर हम लोग ने एक्सपायरी चेक किया तो ये 2022 में ही एक्सपायर हो चुका है। इस तरीके के कस्टमर को क्या बोलना चाहिए आप लोग ही कमेंट में बता दो।